आज ऊपर से हार्वेस्टिंग करने आया, टन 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 टन। उसके बाद लास्ट में अपने आप को इमोशनल होने से बचाया। तो छत पे तो हम आ ही गए हैं, हरसिंगार के पौधे के पास भी पहुंच गए हैं, इसको टच करते हुए आगे भी बढ़ रहे हैं और उसके बाद और आगे बढ़ के वहां से आप लोग को बुला रहे हैं, इधर आइए। दोस्तों अगर ये इधर आइए डायलॉग नहीं होता तो हम अभी किधर होते हैं। उसके बाद सामने दिखा मूली, तो मूली की हार्वेस्टिंग में लगते हैं। छोटी गोल लाल वाली ये मूली है, जो भी तैयार था इसको निकाल लेते हैं और उसी के बगल में लहसुन के पत्ते थे तो इसकी हार्वेस्टिंग में भी लग जाते हैं। कट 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 करके कट कर लेते हैं, इसको रख लेते हैं और इसी के बड़े भाई यानी कि प्याज के पत्ते के पास पहुंचते हैं। लेकिन जो लेटर पी है दोस्तों या फिर जो एल लेटर है, ये सब पसंद अब हमको है नहीं, क्योंकि ये सब लेटर ने बस हमको एक ही चीज दिया है, दुख। उसके बाद इसकी भी हार्वेस्टिंग हो गया तो इसको भी ले लेते हैं। देन उसके बाद